Welcome to my channel. दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं आज मैंने बहुत ही प्यारी छोटी सी देखी चिड़िया बनाई। ये देखिए कितनी प्यारी और कितनी सुंदर लग रही है। ये आप देख सकते हैं। ये मैंने व्हाइट कलर की ऊन से बनाई है और इसमें येलो और रेड का ही लगाया है। ये देखिए इसके हमने पाँव बनाए हैं येलो से। ये देखिए ये देखने में बहुत ही सुंदर लगती है और इसे आप अपने घर में बना के सजाइए। ये देखिए मैंने इसके पंख बना रखे हैं छोटे छोटे। ये देखिए और ये कितनी देखने में सुंदर लग रही है, आप देख ही रहे होंगे। देखिए और इसकी वीडियो मैं आपके लिए बहुत जल्द लेकर आऊंगी। बहुत आसान है और बहुत इजी तरीके से बनता है। ऐसे मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करने के लिए बाय।